ये जिया का 515 है। इसमें दिक्कत, मैंने नया बल्ब डाला हुआ है, ये नया बल्ब है। लाइट ऐसे ही इतना आ रहा है, ब्राइटनेस नहीं है। इसका पावर सप्लाई इग्निटर सेम ही है, एक ही है। चलिए चेक करते हैं क्या दिक्कत है। बाहर से इग्निटर लगा के चेक किए, ये इग्निटर का प्रॉब्लम है। लैंप ब्राइटनेस आ गया। पहले का ब्राइटनेस, अभी का ब्राइटनेस। इसका एक दिक्कत है, पावर सप्लाई और इग्निटर दोनों एक ही साथ आता है, उसको दोनों को चेंज करना पड़ता है। करने के बाद इसका ब्राइटनेस यहाँ सप्लाई डाले, पुराना वाला था। फाइनल काम करने के बाद ये वर्किंग